असम में मौसम ने करवट बदली है। बता दें कि डिब्रूगढ़ में भारी बारिश हो रही है। वहीं भारी बारिश से गर्मी से लोगों को राहत मिली है। वहीं दूसरी तरफ भारी बारिश होने से कई जगह जल जमाव हो गया है, जिससे लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।